एक गांव में एक चालाक बिल्ली रहती थी जो रोज मुर्गियों के अंडे चुरा लेती थी। एक दिन उसने देखा एक छोटा चूहा जाल में फंसा है। चूहे ने कहा, मुझे निकाल दो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। बिल्ली हंसी और चली गई। कुछ दिन बाद वही बिल्ली शिकारी के जाल में फंस गई। वो चिल्लाई, कोई है? तभी वही चूहा आया, जाल काट दिया और बोला, दोस्ती कभी बेकार नहीं जाती।